Hey, hello guys, welcome to IQ Civil Science Academy, and today we are going to discuss about cheetah reintroduction project. And you know why we are going to discuss this topic? Because today, that is on 17th of September, that is the birthday of our Prime Minister Mr. Narendra Modi, we are releasing 5 cheetahs that are brought from Namibia into Kuno National Park, Madhya Pradesh. So by keeping that in mind, today I came up with this topic of cheetah reintroduction. It will be presented by me, Mr. Dr. Sachin Kadam, faculty at IQ Civil Science Academy, Guwahati. This is about IQ Civil Science Academy. We are running many programs in collaboration with Assam Administrative Staff College for Assam government since 2018. So you can be rest assured about the quality and the trustworthiness of IQ Civil Science Academy, Guwahati. This is the review given by the student on Google, 4.9 star, that is rare and unique for any coaching institute or IS coaching institute on Google. This is our elite panel of faculties from Delhi, that includes your sir, that is Sachin Kadam. So guys, we are starting our new batch. Next date of new batch is 20 September. So if you are planning to go ahead with offline batch, we are starting on 20 September, and for that you need to visit our center in Guwahati in Krishan Basti, or simply you can directly call on these numbers to Mr. Anuj Singh or Vishal Sharma or Anuradha Saikia for the offline as well as online admission. So for offline admissions, you need to be in Guwahati, and for online, you need to be anywhere in the world. That means you can take our classes in online mode from anywhere in the world. This is our YouTube channel. You need to subscribe to our YouTube channel, as well as you need to like this video, share this video and subscribe to our YouTube channel. So let's go through the cheetah reintroduction, this concept. See, cheetah in India went extinct in 1952. Since 1952, today is 2022, there is a continuous discussion about reintroducing cheetahs in India. Not only cheetahs, but we also discussed about reintroduction of Asiatic lions in other parts of the country. As you are aware, Asiatic lions can be found at only one place, and that is Gir National Park, and this Gir National Park is located in Gujarat. You need to remember one thing: in whole Asia, lions can be found only in Gir National Park, Gujarat, and nowhere else. So we are also discussing about reintroducing Asiatic lions from Gir National Park to other wildlife sanctuaries or national parks in India. So regarding cheetah reintroduction, in January 2020, Supreme Court had approved the cheetah reintroduction in India in January 2020. So the story of cheetah reintroduction starts in 2020 in serious mode with the approval of the Supreme Court. Lekin hua kya? In March 2020, COVID came. So because of the COVID pandemic, the reintroduction of cheetahs from African continent to India was delayed. Then, dusra kya hua? So a delegation from India had visited Namibia in Feb 2020 to discuss the translocation logistics with Namibia government. So first thing, ab yahan pe Namibia ki baat aayi hai, so you should be aware where exactly Namibia is located. This is Namibia. Namibia ke north mein Angola hai, east mein choti si border Zambia aur Zimbabwe ke saath hai. Then most of the eastern border of Namibia is with South Africa, and Namibia ke west mein aapko milega Atlantic Ocean. So this is the country from where we are planning to introduce cheetahs in Kuno National Park, India. So Namibia would be giving 3 cheetahs for translocation to India, and may become the first nation from where cheetahs would be relocated to Kuno Wildlife Sanctuary in Madhya Pradesh. So this puri slide se aapko yaad ye rakhna hai ki
अभी करंटली वैसे प्लान तो 50 चीतास का है, लेकिन आज 17th of September को वी आर इंट्रोड्यूसिंग 3 फीमेल एंड 2 मेल चीतास, दैट इज टोटल 5 चीतास फ्रॉम नामीबिया दैट इज इन अफ्रीका टू कूनो नेशनल पार्क इन मध्य प्रदेश। ये इतना याद रखो आप, ठीक है? मैंने आपको नामीबिया शो भी किया। यही नहीं, वी आर ऑल्सो प्लानिंग टू री इंट्रोड्यूस एशियाटिक लायंस फ्रॉम गिर नेशनल पार्क टू कूनो नेशनल पार्क इन मध्य प्रदेश। हियर यू नीड टू रिमेंबर और यू नीड टू रिमाइंड द लोकेशन ऑफ द कूनो नेशनल पार्क। कूनो नेशनल पार्क इज लोकेटेड एट द जंक्शन ऑफ राजस्थान एंड मध्य प्रदेश। ओके, सो हियर वी आर प्लानिंग टू इंट्रोड्यूस चीताज एज वेल एज एशियाटिक लायन, बट यस डेफिनेटली चीता आज ऑलरेडी रिलीज हो गए हैं। राइट नाउ आई एम मेकिंग दिस वीडियो, द टाइम इज 12:15 इन द आफ्टरनून, सो मॉर्निंग में ही हमारे प्राइम मिनिस्टर ने चीताज को रिलीज किया। देन नाउ फ्यू डिटेल्स अबाउट चीताज। द चीता एसिनोनिक्स जुबैटस, दैट इज द साइंटिफिक नेम ऑफ द चीता। यू नीड टू रिमेंबर दिस नेम बिकॉज इन स्टेट सर्विसेज एग्जाम दे माइट आस्क यू अबाउट द साइंटिफिक नेम ऑफ चीता, एज वेल एज इवन इन यूपीएससी प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन दे कैन आस्क यू अबाउट द साइंटिफिक नेम ऑफ द चीता। यही नहीं, द साइंटिफिक नेम ऑफ चीता इन आफ्रीका एंड साइंटिफिक नेम ऑफ चीता इन एशिया इज डिफरेंट। दोनों जगह पे जो साइंटिफिक नेम है चीता का वो डिफरेंट है। ओके, मैं आपको दिखा देता हूँ साइंटिफिक नेम ऑफ अफ्रीकन एंड एशियाटिक चीता। लेट मी शो यू दिस हियर। एशियाटिक चीता का नाम है एसिनोनिक्स जुबैटस वेनेटिकस, और जो अफ्रीकन चीता है उनके नाम जुबैटस जुबैटस है। फाइन, सो ये जो आपको नाम दिख रहा है ना एसिनोनिक जुबैटस, दैट इज द नेम ऑफ अफ्रीकन चीता, और इस जुबैटस के आगे आप अगर वी लगा दोगे तो इट विल बी एशियाटिक चीता। सो द चीता एसिनोनिक्स जुबैटस इज वन ऑफ द ओल्डेस्ट ऑफ द बिग कैट स्पीसीज। इट इज ऑल्सो द वर्ल्ड्स एवरीबडी नोज दैट फास्टेस्ट लैंड मैमल, एंड इट इज कैपेबल ऑफ रनिंग एट स्पीड्स ऑफ 80 to 120 km/h। इंडियन रेलवे की एवरेज स्पीड है 60 km/h की, तो हमारे इंडियन रेलवे से भी ज़्यादा स्पीड से ये चीता क्या कर सकता है, ट्रैवल कर सकता है। हाईएस्ट स्पीड ऑफ चीता इज 120 km/h। देन दे आर कंसिडर्ड नेटिव टू अफ्रीका एंड सेंट्रल ईरान करंटली टुडे। अदरवाइज पहले इनकी रेंज मैं आपको शो कर दूंगा, हिस्टोरिकल रेंज ऑफ द चीताज। टुडे यू कैन फाइंड चीताज इन अफ्रीकन कंटिनेंट, एंड इन एशिया यू कैन फाइंड देम ओनली इन ईरान। सो द पॉपुलेशन ऑफ एशियाटिक चीता कैन बी फाउंड ओनली इन ईरान एंड नो अदर एशियाटिक कंट्री। देर इज नो चीता इन नॉर्थ अमेरिका, नो चीता इन साउथ अमेरिका, नो चीता इन यूरोप एंड नो चीता इन ऑस्ट्रेलिया। ओके, द चीता अकर्स इन अ वराइटी ऑफ हैबिटेट सच एज, नाउ इट इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, यू शुड नो वॉट इज द नेचुरल हैबिटेट ऑफ चीता। So the natural habitat of cheetah is grassland. Obviously in forest cheetah cannot run, right? Cheetah ko agar run karna hai to they need a plain area with prey. So that plain area is grassland. So the cheetah occurs in a variety of habitats such as savanna grasslands in the Serengeti. This Serengeti is a grassland in or it is a savanna grassland located in the continent of Africa, and it is spread across Kenya and Tanzania. In two countries ke beech mein ye spread ho chuki hai. Then you can find cheetahs in arid mountain ranges. That's why the cheetahs range is Sahara desert as well, in the Sahara and hilly desert terrain in Iran. So you can find cheetahs in grasslands, you can find cheetahs in arid mountain ranges, और यू कैन फाइंड चीताज इन हिली डेजर्ट टेरेन, जहाँ पे फॉरेस्ट या ट्रीज कम होते वहीं पे आपको चीता मिलेगा। सो इफ यू चेक आउट द लोकेशन ऑफ कूनो नेशनल पार्क,
इट इज लोकेटेड क्लोज टू राजस्थान, प्लेन एरिया है ज्यादा एंड इट इज मोर एरिड, एरिडिटी ज्यादा है, इसलिए वी इंट्रोड्यूस चीता इन दिस कुनू नेशनल पार्क। क्लियर? सो इस स्लाइड से आपको क्या समझना था कि चीता इज वन ऑफ द ओल्डेस्ट बिग कैट स्पीसीज, इट इज द फास्टेस्ट लैंड एनिमल, करंटली इट इज नेटिव टू अफ्रीका एंड सेंट्रल ईरान एंड द मेन थ्री एरियाज वेयर चीता कैन बी फाउंड नेचुरली, ग्रास लैंड, एरिड माउंटेन रेंजेस एंड हिली डेजर्ट टेरेन। सो दिस इज द सेरेंगेती नेशनल पार्क। मोस्ट ऑफ द सेरेंगेती नेशनल पार्क कैन बी फाउंड इन टांजानिया, दिस इज द सेरेंगेती नेशनल पार्क, ओके, मोस्ट ऑफ इट कैन फाउंड इन टांजानिया बट स्मॉल पार्ट ऑफ दिस सेरेंगेती नेशनल पार्क कैन बी फाउंड इन केनिया। केनिया में सेरेंगेती नेशनल पार्क या फिर सवाना ग्रासलैंड को क्या कहते हैं, मसाई मारा नेशनल रिजर्व, एंड टांजानिया में सवाना ग्रासलैंड को क्या कहते हैं, सेरेंगेती नेशनल पार्क। और यहाँ पे ना मास माइग्रेशन होता है ऐसे एनिमल्स का, एवरी ईयर ये ऐसे एनिमल घूमते रहते हैं, मेनली बफेलोज एंड ऑल ऑफ देम, ओके, क्लियर? सो इन फ्यूचर फॉर योर यूपीएससी प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन यू नीड टू रिमेम्बर, सेरेंगेती नेशनल पार्क इज लोकेटेड इन टांजानिया, मसाई मारा नेशनल रिजर्व इज लोकेटेड इन केनिया, बट सेरेंगेती सवाना ग्रासलैंड इज स्प्रेड अक्रॉस टांजानिया एंड केनिया। क्लियर? यहाँ पे भी आप देख सकते हो ये रेड डॉट, रेड पैच, ये है आपका सेरेंगेती नेशनल पार्क और ये छोटा सा केनिया में मिलेगा। या फिर यहाँ देख सकते हो आप, आपको सेरेंगेती जो नेशनल पार्क है वो कहाँ मिलेगा, यू विल फाइंड सेरेंगेती नेशनल पार्क लाइक दिस सेक्शन, दिस इज केनिया एंड दिस इज टांजानिया। क्लियर? सो चीतास कैन बी फाउंड इन सेरेंगेती, केनिया, टांजानिया, अफ्रीका, एरिड माउंटेन रेंजेस इन दी सहारा एंड हिली डेजर्ट टेरेन इन ईरान। लेट्स गो अहेड। चीता इज थ्रेटन्ड बाय सेवरल फैक्टर्स सच एज, सी इफ यू अटेंडेड माय ऑफलाइन क्लासेस रिलेटेड टू एनवायरनमेंट एंड इकोलॉजी, देर आर कॉमन फैक्टर्स दैट आर रिस्पॉन्सिबल फॉर लॉस ऑफ बायोडाइवर्सिटी। नंबर वन, वेदर इट इज अ प्लांट और एनिमल, हैबिटेट लॉस इज द कॉमन फैक्टर फॉर द लॉस ऑफ एनी एनिमल और प्लांट। तो चीता के केस में भी फर्स्ट फैक्टर दैट इज रिस्पॉन्सिबल फॉर लॉस ऑफ चीता थ्रिएटन होने का रीजन, नंबर वन हैबिटेट लॉस, नंबर टू ह्यूमन एनिमल कॉन्फ्लिक्ट और कॉन्फ्लिक्ट विथ ह्यूमंस, नंबर थ्री पोचिंग एंड नंबर फोर हाई ससेप्टिबिलिटी टू डिसीज। अब ये जो हाई ससेप्टिबिलिटी टू डिसीज है ना, इट इज स्पेसिफिक टू चीता। आर द फैक्टर्स दैट आर रिस्पॉन्सिबल फॉर थ्रिएटनिंग चीतास। इन 2016 द ग्लोबल चीता पॉपुलेशन वॉज एस्टिमेटेड एट अराउंड 7100 इंडिविजुअल्स। अब देखो पूरी दुनिया में टोटल पॉपुलेशन ऑफ टाइगर इज क्लोज टू 5000, इसमें से 3000 तो आपको सिर्फ इंडिया में मिलेंगे। तो इफ यू कंपेयर द पॉपुलेशन ऑफ टाइगर विद द पॉपुलेशन ऑफ चीता, तो ग्लोबल पॉपुलेशन ऑफ चीता इज मोर देन टाइगर, ओके, और इंडिया में तो एक भी नहीं मिलता। सो दैट इज द रीजन चीता इज कैटेगराइज्ड बाय आईयूसीएन रेड लिस्ट एज वल्नरेबल एंड टाइगर इज कैटेगराइज्ड बाय आईयूसीएन रेड लिस्ट एज एंडेंजर्ड, ओके। सो इन 2016 द ग्लोबल चीता पॉपुलेशन वॉज एस्टिमेटेड एट अराउंड 7100 इंडिविजुअल्स इन द वाइल्ड, इट इज लिस्टेड एज वल्नरेबल ऑन द आईयूसीएन रेड लिस्ट, ओके। सो इस स्लाइड से आपको क्या जानना है, वॉट आर द फैक्टर्स दैट आर रिस्पॉन्सिबल फॉर चीता थ्रिएटनिंग, देन वॉट इज द स्टेटस ऑफ चीता इन द आईयूसीएन रेड लिस्ट, एंड थर्ड फैक्टर वॉट इज द टोटल पॉपुलेशन ऑफ चीता इन द वर्ल्ड और टोटल ग्लोबल पॉपुलेशन ऑफ चीताज इन द वर्ल्ड। नाउ हिस्टोरिकल रेंज, जो चीता की हिस्टोरिकल रेंज है, देखो हिस्टोरिकली रेंजिंग थ्रू आउट मोस्ट ऑफ द सब सहारन अफ्रीका एंड एक्सटेंडिंग ईस्टवर्ड इन टू द मिडल ईस्ट एंड टू सेंट्रल इंडिया, द चीता इज नाउ डिस्ट्रीब्यूटेड मेनली इन स्मॉल फ्रेगमेंटेड पॉपुलेशंस इन सेंट्रल ईरान एंड साउदर्न ईस्टर्न एंड नॉर्थ वेस्टर्न अफ्रीका। आई विल शो यू कैसे, देखो
पहले नेचुरली दिस इज द रेंज ऑफ द चीता, जस्ट मिनट, नेचुरली आपको चीता कहाँ मिलता था? तो यू कैन फाइंड चीता इन इंडिया, इन पाकिस्तान, अफगानिस्तान, ईरान, सेंट्रल एशिया, इन मिडल ईस्ट, ये पूरी रेंज थी चीता की, ये पूरा है। देन यहाँ से सहारा नहीं है, यहाँ से फिर ये साउथ में जाता था चीता, इस एरिया में आपको चीता मिलता था। लेकिन अभी कहाँ मिलता है? तो अभी मिलता है सेंट्रल ईरान में। देन कहाँ मिलता है? साउदर्न, ईस्टर्न एंड नॉर्थ वेस्टर्न अफ्रीका, साउदर्न अफ्रीका में, ईस्टर्न अफ्रीका में और नॉर्थ वेस्टर्न अफ्रीका में। सो दीज आर द पैचेस वेयर यू कैन फाइंड चीता, मेनली अफ्रीका एंड पार्ट्स ऑफ द ईरान, क्लियर? सो दिस इज द हिस्टोरिकल रेंज ऑफ चीता। देखो अप्रोक्सीमेट हिस्टोरिक चीता रेंज जो आपको येलो कलर में दिख रही है और ग्रे कलर में जो दिख रही है ना, प्रेजेंट चीता रेंज है, क्लियर? सो द एशियाटिक चीता इज क्लासिफाइड एज क्रिटिकली एंडेंजर्ड। रिमेंबर अफ्रीकन चीता इज क्लासिफाइड एज वल्नरेबल, व्हाइल एशियाटिक चीता इज क्लासिफाइड एज critically endangered, obviously because Asiatic cheetah can be found only in Iran, while African cheetah can be found all throughout the Africa. So the Asiatic cheetah is classified as critically endangered by the IUCN Red List and is believed to survive only in Iran. It is smaller. अब Asiatic cheetah को अगर आप African cheetah से compare करोगे, तो Asiatic cheetah is smaller than African cheetah. Asiatic cheetah is paler than African cheetah. And Asiatic cheetah looks more like a cat with a smaller head and longer neck. तो दोनों में ये difference है, मैं आपको show कर देता हूँ। This is African cheetah, dark color है, and this is Asiatic cheetah, lighter color है। ठीक है? ये small होता है, Asiatic cheetah is smaller, and the African cheetah is larger. ठीक है? This is about Asiatic and African cheetah. I will show you the images as well, don't worry. African cheetah. ये देखो, this is the African cheetah. और उसी के साथ में immediately आपको Asiatic cheetah भी show कर देता हूँ. This is African cheetah. जो अभी हम इंडिया में लेकर आ रहे हैं, कौन से कंट्री से ला रहे हैं? वी आर ब्रिंगिंग अफ्रीकन चीता फ्रॉम नामीबिया, नामीबिया से इंडिया में हम इनको लेकर आए, लेकर हम चीता फिरते हैं नेशनल पार्क। अब मैं आपको दिखाता हूँ एशियाटिक चीता, ये रहा आपका एशियाटिक चीता, थोड़ा लाइट इन कलर होता है टू अफ्रीकन चीता, ओके, स्मॉल लाइट अफ्रीकन चीता, दिस इज एशियाटिक चीता, लेट्स गो अहेड। सो ये हो गया आपका कंपैरिजन, आपको हिस्टोरिकल रेंज पता चल गई चीता की, ये पूरा बैकग्राउंड आपके एग्जाम के लिए रेडी हो रहा है। आगे चलते, व्हाट हैज बीन द हिस्ट्री ऑफ चीता इन इंडिया। अब हम बोल रहे हैं कि 1952 में चीता इंडिया से एक्सटिंक्ट हुआ, लेकिन व्हाट इज द हिस्ट्री ऑफ चीता इन इंडिया। फॉर योर इंफॉर्मेशन, द नेम चीता इट इज फ्रॉम संस्कृत, बताओ। मतलब अब इंडिया में आपको चीता नहीं मिलता, बट द नेम चीता, विच द सेम नेम इज यूज इन अफ्रीका, सेम नेम इज यूज इन योर एशिया एज वेल, ठीक है, बट इट इज अ संस्कृत नेम, ओके। सो व्हाट हैज बीन द हिस्ट्री ऑफ चीता इन इंडिया। India has a long history of cheetah. The name cheetah comes from the Sanskrit word chitraka, that means spotted. अभी अभी आपने देखा cheetah की जो body है वो spotted होती है कि नहीं, तो इन spot की वजह से संस्कृत में इसको चित्रका कहते हैं, और वही फिर अपभ्रंश होकर it became cheetah. So the name cheetah comes from the Sanskrit word chitraka. The earliest historical references of cheetah are in classical Greek records of India from the geographer Strabo about 200 BC.
जो अर्लीस्ट रिटन रिकॉर्ड्स है चीता के प्रेजेंस के इंडिया में, वो आपको मिलते हैं 200 BCE में, कहाँ से? ग्रीक रिकॉर्ड से मिलते हैं। ओके, देन कमिंग डाउन टू मुगल पीरियड, द चीताज वेयर यूज्ड एक्सटेंसिवली फॉर हंटिंग। ओके, मुगल एम्परर अकबर हैड 1000 चीताज इन हिज मेनेजरी, जहाँ पे वो हंटिंग करते थे। पीपल इन सेंट्रल इंडिया, पर्टिकुलरली इन ग्वालियर स्टेट, अब यहाँ आप देख सकते हो कुनो नेशनल पार्क इज नियर ग्वालियर, तो ये ग्वालियर स्टेट में ही आता था पहले। सो पीपल इन सेंट्रल इंडिया, पर्टिकुलरली ग्वालियर स्टेट एंड जयपुर स्टेट यूज टू हंट विथ चीताज। द लास्ट थ्री चीताज, दिस इज ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट फैक्ट फॉर योर प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन, द लास्ट थ्री चीताज लिविंग इन द कंट्री वेयर 1947 बाय द ऑर्डर ऑफ ईस्ट वाइल कोरिया स्टेट इन प्रेजेंट डे छत्तीसगढ़। तो अगर आपको पूछा जाए कि लास्ट चीताज इन इंडिया कैन बी फाउंड इन विच ऑफ द फॉलोइंग स्टेट, तो योर आंसर इज छत्तीसगढ़। द स्पीसीज वॉज ऑफिशियली डिक्लेयर्ड एक्सटिंक्ट इन इंडिया इन 1952 में हमने उसको एक्सटिंक्ट डिक्लेयर किया, लेकिन एक्चुअली 47 में ही लास्ट चीताज इन इंडिया खत्म हो गए थे। कोरिया स्टेट याद रखो, दिस कोरिया स्टेट इज क्लियर। लेट्स गो अहेड। सो हाउ डिड द चीता बिकम एक्सटिंक्ट इन इंडिया? द एनिमल इज एक्सट्रीमली इजी टू टेम, रिमेंबर, कंपेयर टू लॉयन, टाइगर, देन चीत, देन और क्या होता है आपका, जिसे हम बिप्टा कहते हैं, नाम याद नहीं आ रहा मुझे। देर आर डिफरेंट कैट्स, आई विल शो यू जस्ट अ मिनट। सेवन बिग कैट नेम्स, सेवन बिग कैट नेम्स, लायन हो गया, टाइगर हो गया, देन लेपर्ड, स्नो लेपर्ड, क्लाउडेड लेपर्ड, चीता, जागवार एंड कॉगार। तो ये सात बिग कैट हैं। कौन कौन सी सेवन बिग कैट्स? वन इज चीता, और आप उसे पहला है लॉयन, कहाँ दिख रहा है लॉयन, कहाँ गया है यहाँ पे, यहाँ शो नहीं हो रहा कैट्स। तो पहला है लॉयन, दूसरा टाइगर, तीसरा लेपर्ड। लेपर्ड की तीन कैटेगरीज है, लेपर्ड, स्नो लेपर्ड एंड क्लाउडेड लेपर्ड। तीन और दो पांच, छह चीता, सेवेंथ जागवार। जागवार यू कैन फाइंड इन नॉर्थ अमेरिकन कॉन्टिनेंट। ओके, सो द एनिमल इज एक्सट्रीमली इजी टू टेम। सो इफ यू कंपेयर चीता विद द लॉयन, चीता विद द टाइगर, चीता विद द लेपर्ड, चीता विद द जागवार, तो इनमें से सबसे इजीली टेम करने के लिए इजी कौन है टेम करने? चीता। एक्सट्रीमली इजी टू टेम कंपेयर टू अदर नॉन डोमेस्टिकेटेड प्रेडेटर्स एंड वॉज यूज टू हंट प्रे, अ स्पोर्ट कॉल्ड कोर्सिंग। आपने अभी भी ये कोर्सिंग नाम का स्पोर्ट ना सेंट्रल या मिडल ईस्ट में मिलता है, जिसमें एक रैबिट के पीछे ना डॉग्स भागते हैं। तो पहले रैबिट के पीछे चीता को भगाते थे, उसे कोर्सिंग कहते हैं, ठीक है। सो इट वॉज यूज टू हंट प्रे, अ स्पोर्ट कॉल्ड कोर्सिंग। द एनिमल वॉज अ पॉपुलर पार्ट ऑफ मेनी रॉयल कोर्ट्स थ्रू आउट इंडिया एंड अदर पार्ट्स ऑफ एशिया वेयर इट वॉज फाउंड। बट अनादर ट्रेट ऑफ द चीता वॉज दैट इट वॉज इम्पॉसिबल टू ब्रीड इन कैप्टिविटी। वेरी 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 इंपॉर्टेंट फैक्ट, यू कैन नॉट ब्रीड चीता इजीली इन कैप्टिविटी। अगर आपने उसे कैप्चर करके रखा ना, तो उसको ब्रीड करना पॉसिबल नहीं है, वो उसको नेचुरल एनवायरनमेंट में ही ब्रीडिंग पॉसिबल होती है। देर वॉज ओनली वन रिकॉर्डेड सक्सेसफुल अटेम्प्ट ऑफ ब्रीडिंग अ चीता इन कैप्टिविटी अंटिल द 20th सेंचुरी, एन इवेंट रिकॉर्डेड बाय एम्परर जहांगीर इन 1613 इन द बुक दुजुक ए जहांगीरी। मतलब पूरी दुनिया में कहीं अगर चीता का ब्रीडिंग किया गया होगा कैप्टिविटी में, तो दैट वन रिकॉर्ड कैन बी फाउंड इन इंडिया इन 1613। सो अब इस पूरे स्लाइड से आपको क्या याद रखना है, जस्ट रिमेंबर वन थिंग, इट इज वेरी डिफिकल्ट टू ब्रीड चीताज इन कैप्टिविटी। क्लियर, लेट्स गो अहेड। एज द चीताज नंबर ड्विंडल्ड ड्यू टू द हाई नंबर ऑफ चीताज बीइंग टेकन फ्रॉम द वाइल्ड, द एनिमल वॉज ऑल्सो देन फाइनली ब्रॉट टू एक्सटिंक्शन विद द एडवेंट ऑफ वाइड स्प्रेड हंटिंग ब्रॉट टू इंडिया
ड्यूरिंग द टाइम ऑफ ब्रिटिश राज। तो देखो पहला पॉइंट, चीताज आर वेरी इजी टू टेम, तो उनको वाइल्ड से निकाल कर क्या करते थे, ह्यूमंस के साथ रखते थे। और जब आप उनको कैप्टिविटी में रखते हो, ह्यूमन के साथ रखते हो, तो इज इट इजी टू ब्रीड, नहीं तो उनकी ब्रीडिंग ही नहीं होती थी। सो वाइल्ड से पॉपुलेशन कम हुई और ब्रीडिंग भी कम हो गई, तो ऑब्वियसली दैट लीड एंड अलॉन्ग विद हंटिंग, तीसरा रीजन हंटिंग, चीता बिकेम एक्सटिंक्ट इन इंडिया। वाइल द गवर्नमेंट हैज ऑफिशियली स्टेटेड दैट द एनिमल वॉज ड्रिवन एक्सटिंक्ट फ्रॉम डेजर्टिफिकेशन, experts suggest that the animal had plenty of habitat and prey population to survive if it weren't hunted to extinction. So major reason for cheetah being extinct in India is hunting. Hunting ki wajah se mainly cheetah India se extinct hua hai. Clear? Let's go ahead. What is the action plan for cheetah reintroduction in India? Ab yahan tak clear? Main ek bar aapko pura revise karwa deta hu. Number one. In January 2020, Supreme Court approved the cheetah reintroduction in India. Then India planned to bring cheetahs from Namibia to India. So in India, in which national park we are going to introduce cheetah? Kuno Palanpur National Park, which is located in Madhya Pradesh. From where we are bringing cheetahs? We are bringing cheetahs from Namibia. Then what is the scientific name of the cheetah? Acinonyx jubatus, that is the scientific name of the cheetah. Cheetah is the fastest land mammal. It is native to Africa and central India, central Iran. Currently it can be found in savanna grasslands, it can be found in arid mountain ranges, it can be found in hilly desert terrain. Then what are the major factors responsible for threatening cheetahs? Number one, habitat loss. Number two, conflict with humans. Number three, poaching. Number four, high susceptibility to diseases. If you ask me what is the status of African cheetah, IUCN status of African cheetah, the answer is vulnerable. But if you ask me what is the IUCN status of Asiatic cheetah, it is critically endangered. Then I told you historical range from Africa to central India. Then I also told you the differences between African cheetah and the Asiatic cheetah. Then we discussed about history of the cheetah. The name cheetah originates from the Sanskrit word chitraka. Then you can find the records of cheetahs in Greek records, then during Mughal time as well as during British time. When was the last cheetah were hunted down? They were hunted down in 1947 by erstwhile ruler of Koria state in Chhattisgarh. And in 1952, we officially declared that cheetahs are extinct in India. तो ये हो गई आपकी चीता की पूरी स्टोरी। अब हम आते हैं what is the action plan जो आज ground पे आ गया। What is the action plan for cheetah reintroduction in India? Under the action plan, the government of India would bring 50 cheetahs. आज हमने सिर्फ 5 introduce किए। Our plan says we are going to introduce 50 cheetahs in India. Cheetahs over the next 5 years to form a founding population of the species. Further, former cheetah range states, this is also important for your prelims. Agar aapko pucha jaye ki India mein abhi to cheetah nahi milta, but historically, in which Indian state we can find cheetah? To cheetah can be found in Gujarat, historically Rajasthan, historically Chhattisgarh, historically and Madhya Pradesh historically. Obviously we chose the historical range of cheetah for reintroduction, that is Kuno National Park in Madhya Pradesh. So further, former cheetah range states, that is Gujarat, Rajasthan, Chhattisgarh and Madhya Pradesh would be duly analyzed by the experts for introduction, and we analyzed and we chose Kuno National Park as the perfect place for reintroduction of cheetahs. As part of the plan, India will be translocating around 12 to 14 cheetahs from South Africa, Namibia and Botswana to Kuno Palanpur National Park in Madhya Pradesh. Abhi itna yaad rakho ki we brought or translocated 5 cheetahs from Namibia to Kuno Palanpur National Park in Madhya Pradesh. And why? Because Kuno National Park has been chosen because of its suitable habitat and adequate prey base. What is the area of Kuno Palanpur National Park? 748 square kilometer.
In area, it is devoid of human settlements and is estimated to have a capacity to sustain 21 cheetahs. So a single Kulo Palpur National Park can sustain 21 cheetahs, jahan pe humne sirf 5 cheetahs introduce kiye abhi. Done? Clear? Let's go ahead. Ye sari details aapko batai. Addition kya hua? What is the area of Kulo Palpur National Park? 748 square kilometer. How many cheetahs it can sustain? 21 cheetahs it can sustain. Each of these cheetahs would also be fitted with satellite / GSM, GPS, very high frequency radio collars before their release in the wild so as to enable monitoring remotely. So just remember, every cheetah that we are going to reintroduce in India, it will have a radio collar so that we can monitor their activity, we can monitor their life. Okay? Very important, very, very important for your prelims. This could be the world's first intercontinental cheetah translocation project. Matlab hum seedha African continent se Asia aur Asian continent mein cheetah ko lekar aa rahe hain. To intercontinental cheetah translocation project. Okay? Now, what are the preparations going on in Kuno National Park to ensure successful reintroduction of cheetah? Number one, grassland management. What we did? Removal of certain grass species that can create problems for the cheetah's prey. Number two, selective and controlled use of cattle for management. So we are managing grassland Palpur National Park for cheetah reintroduction. Number two, dog vaccination. There are some viruses which can kill cheetahs, and if you compare cheetahs with other big cats, cheetahs are more susceptible to disease. So dogs in these areas are vaccinated for number one, canine distemper parvovirus, ya isi ko CDV kehte hai. For your information, this canine distemper virus killed close to 25 lions in Gir National Park 1 or 2 years ago. So dogs in these areas are vaccinated for canine distemper parvovirus and rabies vaccination in 2 villages inside and other villages on periphery of the Kuno Palpur National Park. Third, how? So first we are managing grassland. Number two, we are managing dogs. Number three, protection. Protection enhancement through recruitment of ex-army staff. Aapne agar regular news padhi hogi to 700 plus retired army personnel hire kiye gaye hai and training of staff to check poaching and last soft release. Creation of soft release enclosure with proper fencing. To iske detail mein na hum kal jayenge. Exact Kuno Palpur National Park mein what exactly we are doing to reintroduce cheetah. Uske detail mein hum kal jayenge. Abhi hum base foundation kar rahe hai cheetah reintroduction ka. Fine? So, we are managing grassland, we are vaccinating dogs, we are protecting cheetahs and we are also ensuring soft release of the cheetahs. Then, what are the expected benefits of cheetah reintroduction? Kya kya benefit hoga? Number one, suitable living conditions. Why are the expected benefits of cheetah reintroduction? The cheetah used to live and thrive in the Indian subcontinent for centuries. Hence, their reintroduction is a realistic step. क्यों? इंडिया में चीता को रीइंट्रोड्यूस क्यों करना चाहिए? क्योंकि इंडिया में पहले वो एग्जिस्ट करता था. तो conditions in India are suitable for the life of the cheetah. Second, further, the proposed location of Kuno is a woodland and cheetahs have been known to survive in the woodland. आपको एक information देता हूँ, जो savanna grasslands होते हैं ना, savanna grasslands do not have only grass. Along with grass, they have trees. Okay? Trees spread kiye hue rehte hain savanna grasslands mein. Theek hai? Main aapko show karta hu savanna. Agar if you search savanna grassland, aapko sirf grassland nahi milegi, you can find woods as well. Woody grassland hoti hai, zyada nahi hote, but yes, there are woods, there are trees. And जो स्टेपीज नाम के ग्रासलैंड है ना, इन स्टेपीज यू कैन फाइंड ओनली ग्रास. तो कुनो पालपुर नेशनल पार्क इज लाइक दिस ओनली. सो नंबर वन,
India, there are suitable living conditions. That's why we should introduce cheetahs in India. Then in Kuno Palpur National Park, it is a woodland and a grassland as well. So cheetahs are well known to survive in the woodland. Then cheetahs are quite good at navigating the whistling thorn and acacia scrub lands in places like Masai Mara Game Reserve in Kenya, contiguous to Serengeti National Park in Tanzania. I already showed you Masai Mara and Serengeti National Park. तो ये एकेसिया स्क्रब लैंड जहाँ पे ओरिजिनली चीता मिलता है ना वहाँ पे भी है और कूनो पालपुर नेशनल पार्क में भी है. देन पहला बेनिफिट क्या है? सुटेबल लिविंग कंडीशंस इन इंडिया. नंबर टू, सफिशिएंट प्रे बेस. द कूनो नेशनल पार्क हैज अ गुड प्रे बेस फॉर चीतास कंप्राइजिंग फोर हॉर्न्ड एंटिलो, चिंकारा, नील गाय, वाइल्ड पिग, स्पॉटेड डियर एंड सांबर. मतलब बहुत सारे वैरायटी का खाना उसके लिए अवेलेबल है इन कूनो नेशनल पार्क. देन इकोसिस्टम स्टेबिलिटी. इन सेविंग चीतास वन वुड हैव टू सेव नॉट ओनली इट्स प्रे बेस कंप्राइजिंग सर्टन थ्रिएटर्ड स्पीसीज बट ऑल्सो अदर एंडेंजर्ड स्पीसीज ऑफ द ग्रास लैंड एंड ओपन फॉरेस्ट इकोसिस्टम. एक बात याद रखिए, जो चीताज है ना, चीता इज अ की स्टोन स्पीसीज. अगर चीता ने सर्वाइव कर लिया किसी इकोसिस्टम में तो इकोसिस्टम की अदर बायोडायवर्सिटी विल बी सेव्ड. सो चीतास विल एंश्योर प्रोटेक्शन ऑफ अदर एंडेंजर्ड स्पीसीज ऑफ द ग्रासलैंड एंड ओपन फॉरेस्ट इकोसिस्टम. देन पहला बेनिफिट क्या क्या देखा हमने? नंबर वन, सुटेबल लिविंग कंडीशंस इन इंडिया. नंबर टू, सफिशियंट प्रे बेस. नंबर थ्री, इट विल हेल्प फॉर इन इकोसिस्टम स्टेबिलिटी. नंबर फोर, लेस प्रोबेबिलिटी ऑफ मैन एनिमल कॉन्फ्लिक्ट. क्यों? इट इज ऑल्सो ऑब्जर्व दैट अमॉन्ग लार्ज कार्निवोर्स कॉन्फ्लिक्ट विथ ह्यूमन इंटरेस्ट इज लोवेस्ट इन चीता. वाई? बिकॉज चीताज आर वेरी इजी टू टेम. वो इजिली ह्यूमन पे अटैक नहीं करते कंपेयर टू लॉयन, टाइगर और अदर बिग कैट्स. चीताज इजिली ह्यूमन पे अटैक नहीं करते. तो इट इज उनकी मैन एनिमल कॉन्फ्लिक्ट होने की पॉसिबिलिटी क्या है चीतास की? बहुत कम है. क्लियर? सो लेस प्रोबेबिलिटी ऑफ मैन एनिमल कॉन्फ्लिक्ट. इट इज ऑल्सो ऑब्जर्व दैट अमॉन्ग लार्ज कार्निवोर्स कॉन्फ्लिक्ट विथ ह्यूमन इंटरेस्ट इज लोवेस्ट फॉर चीतास. दे आर नॉट अ थ्रेट टू ह्यूमंस एंड डू नॉट ईजिली अटैक लार्ज लाइफ स्टॉक. देन इकोनॉमिक रिलीवेंस, री इंट्रोडक्शन ऑफ अ फ्लैगशिप स्पीसीज. अब आपको कीस्टोन स्पीसीज, फ्लैगशिप स्पीसीज इनका मतलब समझना है तो यू नीड टू अटेंड अवर ऑफलाइन और ऑनलाइन क्लासेस. यूट्यूब पे इतने डिटेल में अभी मैं नहीं जा सकता. मैंने मेरे ऑफलाइन बैच में बच्चों को डिटेल में पढ़ाया फ्लैगशिप स्पीसीज, व्हाट इज द मीनिंग ऑफ कीस्टोन स्पीसीज एंड ऑल. सो री इंट्रोडक्शन ऑफ अ फ्लैगशिप स्पीसीज लाइक चीता वुड अट्रैक्ट अ सिग्निफिकेंट अमाउंट ऑफ टूरिज्म. ऑब्वियसली पूरे एशिया में कहाँ पे मिलते हैं चीता? ओनली इन ईरान. तो वही अगर इंडिया में भी मिलना स्टार्ट हो गया तो ऑब्वियसली इट विल इंक्रीज टूरिज्म इन इंडिया एंड इकोनॉमिक रिलेवेंस भी है. ओके, दिस वुड गिव अ बूस्ट टू अदर सेक्टर्स लाइक ट्रांसपोर्टेशन, होटल्स एंड ऑल्सो जनरेट एडिशनल जॉब्स. तो ये बेनिफिट्स है, इकोनॉमिक बेनिफिट्स ऑफ चीता रीइंट्रोडक्शन, वेरी इंपॉर्टेंट फॉर योर प्रिलिम्स एज वेल एज मेंस एग्जामिनेशन. कैन यू टेल मी द चीता रेंज स्टेट्स इन इंडिया? सो चीता रेंज स्टेट्स इन इंडिया आर गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश एंड छत्तीसगढ़. ये चार स्टेट है जिनको हम चीता रेंज स्टेट कहते हैं. ओके, नाउ व्हाट आर द चैलेंजेस एसोसिएटेड विद चीता रीइंट्रोडक्शन? देन व्हाट शुड बी द अप्रोच फॉर चीता रीइंट्रोडक्शन इन इंडिया एंड व्हाट एग्जैक्टली हैपन्ड, अभी तक क्या हुआ है? ये सारी डिटेल हम इसी का सेकेंड पार्ट या सेकेंड वीडियो में लेकर आऊंगा, उसमें मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा. तो आज के लिए बस इतना ही काफी. बिफोर यू लीव दिस क्लास यू नीड टू रिमेंबर फ्यू थिंग्स. इफ यू वॉन्ट PDF नोट्स ऑफ दिस वीडियो यू नीड टू ज्वाइन अवर टेलीग्राम चैनल. दिस इज अवर टेलीग्राम चैनल, इसे ज्वाइन कर लो तो आपको PDF मिल जाएगी. देन वी आर स्टार्टिंग न्यू बैचेस फ्रॉम 20 September ऑफलाइन इन गुवाहाटी एंड ऑनलाइन ऑल ओवर इंडिया और ऑल अक्रॉस इंडिया. So if you are planning to join our offline or online batches from 20 September, you need to register yourself, and to register these are the numbers given. So you need to call on these numbers and you can register yourself here.
and you can easily ensure your admission in our offline or online batches at IQ Civil Sciences Academy. A great coach transforms life. So that's it from my side for today, guys. Thank you very much. Bye-bye. Take care. Sayonara. See you tomorrow.